Hi, Devjit, and welcome to Abhisai and Tech Creation and Shiliguri Project Corner. And today's project is rainwater harvesting system. So ये है हम लोग का मॉडल. होप सो तुम लोग को बहुत अच्छा लगा. अगर ये प्रोजेक्ट अच्छा लगा तो ज़रूर एक लाइक कर देना. तो शुरू करते आज का प्रोजेक्ट का डिस्क्रिप्शन. तो यहाँ पे ये एक 1 स्टोरेज बिल्डिंग है और इसका टेरिस में हम लोग एक टैंक बिठाया है. जब रेन होगा तो उसका रेन का जो पानी है उसमें स्टोर होगा और वो पानी को हम लोग यूटिलाइज करेंगे एज ए गार्डन में, एज ए कार वॉशिंग में और भी बहुत सारा हाउस होल्ड एक्टिविटीज़ के लिए. तो चलो देखते हैं इसका वर्क. रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है हम लोग का एनवायरनमेंट में वाटर क्राइसिस को मिटाने के लिए, क्योंकि अभी जो है वाटर लेवल बहुत ही डिक्रीज हो रहा है डे बाय डे. तो हम लोग रेन वाटर को अगर यूज़ कर सकते हैं हाउस होल्ड एक्टिविटीज़ के लिए, वाटर भी हम लोग को यूज़ होगा और जो ड्रिंकिंग वाटर है उसका भी कमी नहीं होगा. So hope so you like the project. If you like the project, please like, share and subscribe my channel. Thank you for this video. Take care. Bye bye.